गाइस तो फिर आप लोग कैसे हो मेरे दूसरे वीडियो में प्लीज़ लाइक शेयर और कमेंट कर दीजिएगा। आज हम क्लास स्क्वाड रैंक खेलने वाले हैं भाई ये गेम कब स्टार्ट होगा? हो गया ये। हेलो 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 भाई। हेलो भाई कोई है भाई? कोई इस गेम में है या फिर नहीं? कुछ तो बोलो यार। भाई यहीं पर है स्क्वाड मेरे पास। भाई मैं गया। भाई मैं कैसे बच गया? भाई मैं कैसे बच गया? भाई मैं कैसे बच गया? भाई भाई मारो मुझे मारो। भाई भाई स्क्वाड से मैं भिड़ रहा था पर डैमेज खा के भाग गया। भाई मेरे पास वो किल था ना इसीलिए। भाई मेरा नेट लैग हो रहा है। भाई मेरा नेट लैग हो रहा है। भाई मेरा नेट लैग हो रहा है। भाई ऐसे नहीं चलेगा। भाई मेरा नेट ही काम नहीं कर रहा है। भाई बंदे आए बंदे आए। भाई बंदे आए बंदे आए। भाई जल्दी ना ये। भाई क्या यार? हेल्दी नहीं था। भाई हेल्दी नहीं था। हाँ भाई मेरा नेट ही लैग हो रहा था। भाई तो फिर प्लीज लाइक शेयर और कमेंट कर दीजिएगा। मैंने इन लोगों को नहीं बताया हूँ कि मैं एक यूट्यूबर हूँ। सो गाइज आप लोग फ्री फायर का प्लेयर है तो फिर सब्सक्राइब और लाइक कर दीजिएगा। अरे भाई भाई क्या लैग हो रहा है यार? भाई मेरा नेट क्या लैग हो रहा है? भाई टू भी गया टू भी गया। ये तो रहा था ना टू भी गया। भाई ये लोग पीछे आगे सब तरफ से मार रहे हैं। भाई मेरा ये फोन है ना वो नेट ही नहीं चल रहा है। 654। हेलो भाई। भाई एक नॉक। भाई किल। भाई एक और नॉक। 2 किल। भाई पीछे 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 पीछे। भाई वो हाथी को बहुत डैमेज दिया है भाई बहुत डैमेज दिया।
भाई वो हाथी है ना वहाँ, इसके पीछे बहुत डैमेज है। ये ले हेड। भाई मुझे जगा दिया है इन लोगों ने। भाई 3 किल, 3 किल मारा। भाई कोई मुझे यस यामो दे सकता है यार? भाई नहीं पड़ा, नहीं पड़ा। अरे यार। भाई हेड खाया इसलिए भी। भाई शॉट ऑन देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया यार, इस बंदे ने। इस बंदे ने मुझे शॉट गन दे के बहुत बड़ी गलती कर दी यार। भाई डैमेज दिया। भाई उस भाई बंदे को बचा, भाई बंदे को बचा। भाई रिवाइव कर दे, रिवाइव कर दे। भाई उसे रिवाइव कर दे यार। भाई हट हो गए यार, रिवाइव करके रहा हूँ ना उसे। भाई नहीं है, नहीं है। भाई नहीं है इधर। भाई इस बंदे को ही वेट करता हूँ यहाँ। वो बंदा यहीं पर है। गया तू? किधर आ था ना तू गया? भाई क्या हेड। भाई हेड खाया इसलिए। भाई डायरेक्ट हेडशॉट खाया उसने मेरा। भाई चलो साइड से चलते हैं। भाई पांडे जी गए। भाई बोया आन सकते हैं क्या? भाई क्या हम बोया आन सकते हैं? बोया। भाई मैं रश कर रहा हूँ। भाई तो फिर ग्रेनेड फैल ही तो दिया है। भाई एक को 82 का डैमेज। भाई एक नॉक। भाई डैमेज खाया। भाई बंदे बच गए। भाई फिर से बच गया ये बंदा। भाई फिर से बच गया। भाई क्या यार, बचा ले, बचा ले। भाई मार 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 मार।
उसे मार भाई, उसे मार भाई। रस कर, रस कर, रस कर भाई, रस कर दे, रस भाई, रस कर दे, रस कर दे भाई, रस। भाई क्या करते हो यार? भाई रस कर दो, रस। उसका हेल्थ नहीं है। भाई क्या खेलते हो यार तुम लोग? भाई रस कर दो, रस। ऊपर रस कर दो, ऊपर रस कर दो, ऊपर। हेल्थ बहुत लो है। शॉटगन लो, शॉटगन, शॉटगन, शॉटगन लो, शॉटगन, शॉटगन लो, शॉटगन। भाई पीछे, पीछे। भाई मार, मार, मार। बहुत हार्ड, बहुत हार्ड भाई, बहुत हार्ड। भाई तुमने भी 5 किल मार दिया भाई। बहुत अच्छे प्लेयर हो। अभी इतना ही किनता है भाई। ये मैच हार भी सकते हैं ना, इसलिए। भाई ये क्या एक नंबर का नूब है। डैमेज दिया था भाई कितना। भाई वो लोग यहाँ से आ रहे हैं, यहाँ से। भाई पंडित जी क्या यार? भाई ऊपर है पांडे जी, पांडे जी ऊपर है। क्या यार, पांडे जी ने बहुत मारे। खेल खत्म पांडे जी। भाई क्या यार, पांडे जी, पांडे जी गए, पांडे जी गए। भाई 3 हेल्थ में बचा लिया यार। भाई तो फिर हमारा गेम प्ले यहीं पर एंड होता है यार। प्लीज लाइक शेयर और कमेंट कर दीजिएगा भाई, कैसा गेम प्ले हुआ यार। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय गाइज।